दमा की बीमारी को कैसे ठीक किया जा सकता है जड़ से। तो इस वीडियो में हम आप लोगों को यही बताने वाले हैं कि दमा की बीमारी जड़ से कैसे ठीक किया जाता है। उसके लिए आपको वीडियो पे मेरे बने रहना पड़ेगा। इसलिए हम बताते हैं कि आप क्या क्या उसमें जड़ी बूटी या दवाइयों की जो बारे में बता रहे हैं वो क्या क्या लगेगा, आप थोड़ा ध्यान से सुन लें। क्योंकि ये बीमारी जड़ से छूटने वाला में से नहीं है, इसलिए ऐसा जड़ी बूटी के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि 3 महीना लगातार खाने के बाद आपका ये जड़ से ख़त्म हो जाएगा। अगर विश्वास नहीं हो रहा है तो इस टाइप का वीडियो आप बहुत सारा यूट्यूब पे पड़ा होगा, देख सकते हैं। जिसके बारे में बता रहे हैं बहुत सारा ऐसा वीडियो आपको मिल जाएगा इसके बारे में। तो हम बताने जा रहे हैं कि आपको सबसे पहले 1 नंबर पे आपको क्या लेना है। तो सबसे पहले आपको आक जानते हैं, आक का जड़, आक का जड़, आक का जड़ को काट के सुखा लेना है। उसको सुखा के उसके बाद दूसरा नंबर क्या है कि सेंधा नमक, सेंधा नमक। तीसरा नंबर में आपको अजवाइन। ये तीनों को चुंड बना के एक रत्ती चुटकी में आना चाहिए। एक चुटकी सुबह सुसुम पानी में, एक चुटकी शाम। मतलब आपको 3 महीना लगातार ये लेना है और लगातार लेने के बाद आपका रिजल्ट एक बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। जो कि दमा जो बोलते हैं कि जड़ से नहीं छूटता है, वो हमेशा के लिए आपको छूट जाएगा। आप विश्वास करें इस वीडियो पे। अभी सब्सक्राइब मेरे चैनल को ना करें, बढ़िया रहेगा, क्योंकि जब तक आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा, ठीक है। ऐसा आप कर लीजिए, एक दिन आपको ये रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। अगर परेशान है तब इतना कर सकते हैं आप, करने के बाद आपको पता चलेगा। थैंक यू, धन्यवाद।